एक छोटे से पेड़ पर नन्ही चिड़िया अपनी माँ का इंतजार कर रही थी। माँ थोड़ी दूर खाना लेने गई थी। हवा चली, बादल आए और अचानक सब कुछ बदल गया। माँ लौटकर नहीं आई। नन्ही चिड़िया डर गई, रोई और पुकारती रही। दिन ढल गया, रात आ गई। ठंड में कांपते हुए भी उसने हिम्मत नहीं छोड़ी। अगले दिन सूरज निकला और पास के पेड़ से एक दूसरी चिड़िया आई, उसे अपने साथ ले गई। नन्ही चिड़िया समझ गई, माँ हमेशा लौटे ये जरूरी नहीं, पर प्यार कहीं ना कहीं मिल